बहुत ही कीकर बंदा है भाई, तो चिपक ही गया। ਕਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਕੱਟਾ ਖੋਲ ਲਿਆ ਤੂੰ ਇੱਥੇ? ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਣੀ ਆ ਆਪਣੇ ਖਾਬਾਂ 'ਚ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨੀ ਆ, ਬੜੀ ਕੋਈ ਬੁਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ। ਅਰਸਲ ਔਰ ਜੀਆ ਕਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਜਾਏ ਤੋ ਫਿਰ ਸ਼ਹਾਨਾ ਕਾ ਨਾਮ ਆਉਣਾ ਤੋ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਆਪ ਨਹੀਂ ਗੈਸ ਕਰ ਪਾਏ ਤੋ ਮੈਂ ਬਤਾ ਰਹੀ ਹੂੰ, ਆਜ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੈ ਦ ਵਨ ਐਂਡ ਓਨਲੀ ਸ਼ਹਾਨਾ ਨਾਦੀਆ ਅਫਗਨ। ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੂੰ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਮੈਂ ਹੂੰ ਐਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼। ਕਿਉਂ ਸਟ੍ਰੈਸ ਮੈਂ ਕਿਉਂ? ਯਾਰ ਆਪ ਇਤਨੇ ਦਿਨੋਂ ਬਾਅਦ ਹਮੇ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਕਬ ਸੇ ਹਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ, ਤੋ ਮੈਂ ਚਾਹ ਰਹੀ ਹੂੰ ਕਿ ਬੜੇ ਮਜ਼ੇ ਮਜ਼ੇ ਕੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ। ਅੱਛਾ, ਇਸਕਾ ਰੀਜ਼ਨ ਵੀ ਬਤਾ ਦੋ, ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਨਖਰੇ ਕਰਦੀ ਹੂੰ, ਇਸ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਮੈਂ ਹੋਤੀ ਹੂੰ। ਯੇ ਬਾਤ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਮੇ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਹੇਅਰ। ਕੱਲ ਰਾਤ ਕੋ ਮੈਨੇ ਮੈਸੇਜ ਕੀਆ ਥਾ ਔਰ ਅਭੀ ਯੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੈ, ਤੋ ਦੈਟ ਵਾਸ ਰੀਲੀ ਨਾਈਸ ਫਾਰ ਕਿਤਨੇ ਸ਼ਾਰਟ ਨੋਟਿਸ ਪੇ ਇਨਹੋਨੇ ਹਮੇ ਕਾਲ। ਨੋ, ਆਈ ਰੀਲੀ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਕਮ ਹੇਅਰ ਐਂਡ ਸੀ ਯੋਰ ਪਲੇਸ, ਬਿਕਾਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਮ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਇੰਸਟਾ ਪੇ ਦੇਖਤੀ ਰਹਤੀ ਹੂੰ, ਐਂਡ ਆਮ ਆਲਵੇਜ਼ ਵੰਡਰਿੰਗ ਕਿ ਅੱਛਾ ਇਤਨੇ ਮਜ਼ੇ ਮਜ਼ੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਮ ਸਬਸੇ ਤੇ ਮਜ਼ੇ ਮਜ਼ੇ ਕੇ ਸਵਾਲ। ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਐਵਰੀ ਟਾਈਮ ਆਪ ਕਮੈਂਟ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਹਮ ਲੋਗ ਲਾਈਕ ਦੇਖਾ ਦੇਖਾ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਕਮੈਂਟਡ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਲਾਈਕਡ ਇਟ, ਨੋ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਸੀ ਇਟ ਯੂ ਨੋ, ਲਾਈਕ ਔਰ ਹਮ ਕਹਤੇ ਅੱਛਾ ਇਹ ਪੋਸਟ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਛੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਨਾਦੀਆ ਨੇ ਇਸ ਪੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਆ ਜਾਂ ਲਾਈਕ ਕੀਆ। ਇਟਸ ਬਿਕਾਜ਼ ਯੂ ਸੀ ਦੇਰ ਆਰ ਵੈਰੀ ਫਿਊ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਥਿੰਗਸ ਦੈਟ ਵਨ ਕੈਨ ਗੋ ਥਰੂ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਕਚਰਾ ਹੈ ਇੰਸਟਾ ਪੇ, ਸੋ ਯੂ ਨੋ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਦੇਖਤੀ ਹੂੰ, ਸੋ ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਫੋਲੋ ਫੂਸ਼ੀਆ। ਓਕੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਏ, ਕਰਾਚੀ ਮੈਂ ਆਪ ਥੀ ਜਬ ਆਪ ਯੂ ਵਰ ਗਰੋਇੰਗ ਅਪ ਯੂ ਨੋ ਵਿਦ ਯੋਰ ਪੇਰੈਂਟਸ, ਆਪ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇ ਸਾਥ ਥੀ, ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਬ ਹਮ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਤੋ ਆਪਨੇ ਕਹਾ 80s ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਯੂ ਵਰ ਹੇਅਰ, ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਆਪ ਆਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਾਮ ਕੇ ਲੀਏ, ਆਪ ਲਾਹੌਰ ਮੈਂ ਬੇਸਡ ਹੈ, ਕਰਾਚੀ ਕੀ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਯਾਦ ਹੈ ਬਚਪਨ ਕੀ, ਕੋਈ ਇੱਕ ابو بیکاز ابا واز ان دا ایئر فورس، میں ہمیشہ میں بتاتی ہوں سب کو، سم ہاؤ اٹ کمز اپ، سو ابو کی نا پوسٹنگ ہوتی رہتی تھی، تو وی ور ان موری پور، دین وی ور پوسٹڈ، ابو واز پوسٹڈ چارا فیصل، دیز آر آل ایئر فورس بیسز، اینڈ دین ان کرنگی، سو بچپن کا تو آئی مین آئی آلویز لائک ایئر فورس بیس ہوتا ہی، ایک الگ زندگی ہے، ایک الگ ماحول ہے سب کچھ، بٹ دا تھنگ دیٹ آئی لائک موسٹ اباؤٹ کراچی واز آفس، اسکول تھا میرا شارع فیصل پہ، یو نو فرینڈس سارے آپ کے اسکول ڈیز کے ہوتے ہیں، اور ان دنوں مجھے سب سے دا ہیپیسٹ ٹائم واز ان کراچی، بیکاز آئی ایم اے ویری اسپورٹی پرسن، اینڈ آئی واز دا کیپٹن آف مائی بیس بال ٹیم فار فور ایئرز، اینڈ یو نو میں بہت آئی واز دا کوئین، تو مجھے بہت مزہ آتا تھا دیٹ، اینڈ آلسو کرنگی میں وین وی ور لیونگ، سو وی ہیڈ اے ویری بگ ہاؤس، اینڈ ابو واز کمانڈنٹ ایٹ دیٹ ٹائم، تو ہمارا گھر تھا اور پھر لان تھا، اور پھر لان کے بعد ایک جیٹی تھی، اور پھر سمندر تھا، یہ مطلب آپ کسی سلطنت میں رہے، تو مجھے ہمیں بہت، میں بہت شو مارا کرتی تھی اسکول جا کے کہ میرے ابو کے پاس تو ایک بہت بڑا پیلس ہے۔ آپ کے اسکول میں باقی بچے بھی تو فورسز سے ہی ہوں گے؟ ہاں ہوتے تھے، لیکن سویلینس بھی ہوتے تھے، تو میں بہت زیادہ اس طرح کی حرکتیں کیا کرتی تھی، اب میں بہت بہتر ہو گئی ہوں۔ اچھا، تو آپ لاہور میں بھی رہی ہیں اور آپ کراچی میں بھی رہی ہیں، تو ایک چھوٹا سا آپ ہم کو اس کر لیں کہ ہم کچھ ورڈز بتائیں گے آپ کو، آپ نے بتانا ہے کہ یہ کراچی میں زیادہ بولا جاتا ہے یا یہ لاہور میں زیادہ بولا جاتا ہے، یا کہاں کا ہے، ٹھیک ہے؟ گولی باز، کراچی، سیریسلی بڑی جلدی سے، کراچی، کدو، کدو بھی یہ کراچی ہے، اب ایک کدو کیا، ایک کدو کراچی ہوگا، آئی ڈونٹ تھنک، لاہور میں نے آئی ہیون ہرڈ اینی بڈی سے کدو۔ اوکے، ہاں، میلا، میلا از کراچی، ٹپیکل، ٹپیکل، سانوکی از پنجاب، لاہور، ویسے میلا کہتے بھی ہیں، لاہور میں بھی اب لوگوں نے بولنا شروع کر دیا، بڑا میلا آدمی ہے کراچی والوں کا اثر ہو گیا۔ سائیں، سائیں، سائی تو سائی، سائی کا ایگزیکٹ واٹ واز دیٹ سانگ بھائی، علی گل بھائی، ہاں سائی، ہاں سائی کی پوچھے بھی سائی، مگرو لتھا، مگرو لتھا از پنجاب، اینڈ سو میں تو پروناؤنس بھی مگرو لتھا، یعنی کہ میرے دماغ سے اترو گے، میں تو پروناؤنس بھی غلط کر رہی ہوں، مگرو لتھا، ہاں ہاں، اسی لیے میں کوشش بھی نہیں کر رہی تھی کہ زیادہ بولوں، کہ ٹیوب لائٹ، ٹیوب لائٹ میں نے لاہور میں بھی سنا ہے، پرابلی کراچی میں، بٹ میں نے زیادہ تر لاہور، این سی اے، یو نو پنجاب یونیورسٹی، بڑی ٹیوب لائٹ جو ہے آپ کا پنجاب۔ فنٹر، فنٹر مسٹ بی کراچی، یس یو آر رائٹ، سو ہیو یو ہرڈ اٹ ان کراچی یا بس ایسی؟ نہیں، یہ بہت میں نے پہلے کہیں کسی کو بولتے ہوئے سنا تھا، کیکر سنا ہے میں نے کراچی میں، یار بہت کیکر ہے بھائی، یہ کیکر از اے جھاڑی، یہ جو نہیں ہوتی جس میں پلاسٹک کی تھیلیاں چپکی ہوئی ہوتی ہیں، ا لاٹ آف لائک دیز جھاڑیز ان کراچی، سو یار لوگ کس سینس میں یوز کرتے ہیں کہ بہت چپکو ہے، لائک اگر تم کہیں جاؤ اور کوئی تمہیں بہت چپک رہا ہو تو بولا بہت ہی کیکر بندہ ہے بھائی، تو چپک ہی گیا، موسٹلی دیٹس بیکاز یو نو پلاسٹک کی تھیلیاں چپک جاتی ہیں نا اس کے اوپر جا کے۔ ہاں، سٹھیا جانا، سٹھیا جانا از اے ویری اردو ورڈ، تو پاگل ہو جانے کو کہتے ہیں، آئی ایم شیور کراچی میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہوگا۔ Very good. Oh, thank you. Foreign, you didn't even take a second to think. جب آپ اتنی عمر گزار چکے ہو تو یہ چیزیں آپ کو ویسے ہی پتا چل جاتی ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں
शहाना का जो कैरेक्टर था, अब आप इफ यू आर हियर, अब हम सुंदर चंदा और शहाना की बात नहीं करें तो ये तो हो नहीं सकता. बताओ, वैसे कभी कभी आपको लगता है कि शहाना का कैरेक्टर जो है वो एक आइकॉनिक अल्टीमेट कैरेक्टर हो जाएगा आपकी लाइफ का, आपके करियर का? जब मैंने शाश्ले किया था ना, तो फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम टिल आई डिड सुनो चंदा, आई वाज कॉल्ड मिशी. लाइक वेयर एवर आई वुड गो पीपल वुड रिमेंबर चिकू मिशी, चिकू मिशी. मैंने इतना काम किया एंड दैट वाज अबाउट 20 इयर्स बैक, यू नो, शाश्ले जो था. सो उसके बाद अब जब से वो जब से सुनो चंदा आया एंड आई डिड शहानाज कैरेक्टर, एवरीबडी कॉल्स मी शहाना नाउ. लाइक मैं कहीं भी जाती हूँ ना, शहाना. बहुत कम लोग होते हैं जो मुझे मिलते हैं और कहते हैं हम आपको शास्त्रिक भी देखते थे और अब हमने आपका शहाना वाला भी देखा है. सो शहाना, शहाना, शहाना. सो लाइक इट्स बिकम लाइक दैट नाउ. आई थिंक पहले इट वॉज मिशी एंड नाउ इट्स शहाना. मुझे लगता है 20 साल के बाद एक नया चीज़ मिली. क्या पता 20 साल अगर मैं और जिंदा रही तो शायद कोई और चीज़ आ जाए. तो शहाना की जो ड्रेसिंग थी पूरी और वो जो एक लुक है वो कैसे आई थी? आपका था? नहीं, बिल्कुल मेरा नहीं था. दैट वॉज MD प्रोडक्शंस एंड आई थिंक एसन हमारे जो डायरेक्टर हैं उन्होंने कुछ, उनका था, डिज़ाइनर थी कोई उनकी इन हाउस डिज़ाइनर, तो उन्होंने सोचा हुआ था कि इस तरह का होगा, टिपिकल पंजाबी ड्रेसिंग होगी, यू नो, एंड नॉट टिपिकल पंजाबी लाइक लाहौर, बट लाइक फ्रॉम इंटीरियर, थोड़ा सा गाउन साइड का, कि यू नो जिस तरह की थी वो हमेशा उसी तरह रही है. तो परांदे भी पहनती है और उस तरह के रंग बिरंगी कपड़े भी पहनती है. शी इज़ वेरी लाउड मेकअप वाइज भी, और उसे बहुत शौक है, जैसे पंजाबी मदर्स होती है. अच्छा, मुझे ये बताएं, कभी ऐसा होता है कि जब आप कह रही थी शहाना का कैरेक्टर, तो नॉर्मल लाइफ में किसी से बात करते करते नेचुरली आपने एकदम शहाना की तरह बात करनी शुरू? मुझे बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स हैं, बट यू नो व्हाट, शहाना'स कैरेक्टर इज वेरी मच लाइक मी. लाइक शी वाज वेरी मुफा टाइप, वेरी आउटस्पोकन, वेरी ऑनेस्ट इन व्हाट गिविंग हर ओपिनियंस, एंड शी वाज ऑलवेज देयर फॉर एवरीबडी. तो वो मेरा नेचुरल भी इसी तरह का है. मैं, मुझे बल्कि बहुत हर जगह ये कहा जाता है कि नादिया कुछ भी बोल देती है और ये कुछ भी कह देती है. सो शहाना इज़ वेरी क्लोज टू माई, लाइक माई पर्सनैलिटी. तो मुझे बिल्कुल अपनी जैसी था, और बहुत सारी चीज़ें मेरी उस कैरेक्टर के अंदर हैं. तो वो होता था कि आप बात करते होता था मुझे बहुत सारे, मतलब के साथ भी मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, मुझे कहते तुम ये वाली बात जो है ना शहाना वाली, अब आप तुम शहाना बन रही हो. अच्छा यार, सही है. मियां ने कभी बोला हस्बैंड कि बस मैं शहाना को सेट पे छोड़ गया हूं? नहीं नहीं नहीं, जोड़ी इज नॉट लाइक दैट. जोड़ी के साथ बिल्कुल भी कोई वो नहीं होता. जोड़ी को मैं कहती भी नहीं हूँ ऐसी. कभी मजाक में उनसे शहाना बन के बात की? नहीं, जो मैं वैसी हूँ उसको तो पता है, आई एम लाइक दैट. हर वक्त मैं ऑर्डर दे रही होती जोड़ी ऊपर, तो उधर तो जोड़ी इज लाइक माई लाइफ सपोर्ट है ना. अच्छा, मुझे बताएं शहाना को जब पहली बार आपने स्क्रीन पे देखा, तो एक आपके दिमाग में होगा कि ये कैरेक्टर है और मैं इसको ऐसे कर रही हूँ, लेकिन जब उसको देखा अपने सामने लाइफ में आते हुए, तो क्या रिएक्शन था आपने, क्या पहली थॉट्स गई आपके दिमाग में? I don't know, मैं इतना ज़्यादा सोचती नहीं हूँ इन चीज़ों के बारे में, but when I was doing it, I was fine with it. I was just worried कि you know इतने अरसे के बाद I'm doing a Punjabi character, but Asan was very helpful and my writer Saima जो थी उनसे भी मैं फ़ोन पर बात करती रहती थी. बट ये कि जब वो हुआ और eventually जब मैंने देखना शुरू किया ना, तो फिर मुझे खामियाँ नजर आने की, अच्छा मुझे इसको और ये करना चाहिए, ये थोड़ा सा मुझे बहुत बनावा लग रहा था, ये मुझे नकली लग रहा है, ये कच्ची एक्टिंग थी, इसको थोड़ा पक्का करना चाहिए. बट वंस आई स्टार्टेड डूइंग इट एंड एज इट प्रोग्रेस्ड, तो फिर मुझे आहिस्ता आहिस्ता यू नो I started setting it, और वो फिर आपके अंदर ना वो आना शुरू हो जाता है. फिर मुझे वो naturally पता चल गया कि कहाँ. बल्कि जब मैंने पहली दफ़ा नवाकट्टा पढ़ा, तो मैंने कहा कि ऐसन मैं ये नहीं बोल रही, ये क्या बकवास लाइन है, और यार ये क्या है. ऐसन ने मुझे कहा यार तुम बोल दो और ये बहुत अच्छी लाइन है और ये तुम्हारा तकिया कलाम होगा, ये हर बात में बोला करेगी नवाकट्टा को. मैंने कहा ऐसन मेरा नहीं ख्याल कि ये वो डायरेक्ट हवलदार वाले दिन है कि यू नो एक ज़माना होता था कि PTV के हर प्ले के अंदर हर कैरेक्टर का एक वो होता था, खास जुमला होता था जो कि पक्का हो जाता था, जैसे माचिस होगी आपके पास या फलाना. तो मैंने कहा कि मैंने हाँ तो मैंने कहा कि ऐसन डू यू थिंक, तो ऐसन ने कहा यार जस्ट डू इट, आई एम टेलिंग यू. एंड एट द फर्स्ट टाइम आई सेड इट, नवाकट्टा खुल गया, तो मुझे लगा कि नहीं यार ये बहुत, आई हैड नो आइडिया, दिस वॉज वन थिंग दैट आई हैड नो आइडिया अबाउट, दैट पीपल वुड रिपीट इट सो मच, देयर विल बी मीम्स अबाउट इट, पीपल वुड लव इट सो मच. So I'm glad I did it. You know, sometimes you have a wrong like perception of something and you think hey, ye nahi hona chahiye. But then it just becomes a miracle. It's become an iconic phrase, you know. Mazak mein bhi sab istemal karte hain. To kya ek cheez hai Suno Chanda ki you miss the most? What I miss the most?
I guess the chaos on the set because you know it was fun yeah. because we'd be shooting back to back or mm-hmm. subah se leke raat tak kaam kar rahe hote and it just became like a family yeah. so I miss the people I worked with I miss that family you know ek tha aur kabhi kabhi na mujhe kabhi kabhi kya koi karodon message din mein aate hai suno chanda 3 suno chanda 3 suno chanda 3 like and not only from here like I am amazed that I get Like if I get 200 messages, तो उसमें से 150 इंडिया से होते हैं who keep asking me कि आप इंडिया आ जाएं हमारे पास और आप सुनो चंदा थ्री कर लें प्लीज़ सुनो चंदा थ्री इसकी फिल्म बना लें मैंने कहा यार मैं फिल्म मैं इट्स नॉट मी फिर आई कीप डायरेक्टिंग देम टू MD प्रोडक्शंस और हम टीवी एंड आई से कि प्लीज़ ये क्वेश्चन जो है ये उनको उनसे पूछो सो इंटरेस्टिंग आई नेवर थॉट कि लोग सोच रहे होंगे कि इसको एक बॉलीवुड फिल्म बना दिया जाए यार आई कैन नॉट टेल यू एंड आई एम थैंक यू मैं कहना चाहूँगी इंडियन फैंस को दे आर अ नेक्स्ट लेवल आई लव पीपल इन Pakistan yeah. and they really admire our work and yeah. everything but wo Indian fans jo hai na they take you to a next level because unke liye art jo hai wo kuch aur level hai and the kind of messages they send me especially Indian Punjab se jo mujhe messages aate hain like hamari bebe dekhti hain hamari amma dekhti hain you know they can relate yeah. to Punjabi so it's really like I'm humbled like बहुत amazing है so अगर किसी को इंडिया में आपका रोल करने को कहा जाए हाँ और आपसे बोले कि आप सेलेक्ट करें हाँ शहाना कौन करेगा इंडिया किरण खेर आई थिंक क्विकली या बिकॉज शी इज अमेजिंग आई फाइंड हर फैंटास्टिक किरण खेर इफ यू आर लिसनिंग टू दिस यू शुड नो एंड शुड बी वेरी ऑनेस्ट ऑनर्ड कि आपको चूज किया जाएगा शहाना बिकॉज शी इज अमेजिंग शी इज लाइक यू नो यू हैव टू बी लाइक शी इज आउट देयर शी हैज नो इनहिबिशंस अबाउट एनीथिंग दैट्स ट्रू दैट्स ट्रू हम पूछ ही लेते हैं वो सवाल तब्दीली आने के बाद वो सवाल जो सब पूछा सुनो चंदा 3 आएगा या नहीं अच्छा थैंक यू कि मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली क्योंकि मैं तो कहती रहती हूँ कि मैं लाइव जाऊँगी एंड आई जस्ट डोंट आई डोंट नो आई नेवर गेट द टाइम और आई डोंट नो मुझे इतनी मैं टेकी नहीं हूँ बट सुनो चंदा 3 मेरे हाथों में नहीं है ये मेरे हाथ है देखिए मुझे इतने सारे मैसेजेस आते हैं आई ऑलवेज ट्राई टू रिप्लाई टू एज मैनी मैसेजेस आई कैन बट मसला ये है कि ये मेरे हाथ में नहीं है MD प्रोडक्शंस मोमिना दुरेद सुल्ताना आपा ये उनके हाथ में है कि वो सीज़न 3 बनाना चाहते हैं कि नहीं बिकॉज दैट्स द प्रोडक्शन हाउस जिन्होंने ये प्रोड्यूस किया था इंडियन फैंस के लिए मैं बता दूँ जैसे आपकी एकता कपूर है ना उस तरह हमारी मोमिना दुरेद है सो आपने अगर लिखना है तो हम टीवी को लिखें MD प्रोडक्शंस को लिखें मोमिना को लिखें मैं आई एम जस्ट एन एक्टर तो मैं बिल्कुल नहीं आई वुड वॉन्ट के हो जाए सब बहुत अच्छा था आई वुड रियली वॉन्ट टू परफॉर्म फॉर यू पीपल अगैन बट इट्स नॉट इन माई हैंड सो आई एम रियली सॉरी सो हमें आंसर नहीं मिल रहा आपसे नहीं लेकिन बिकॉज दे वर टॉक्स अबाउट इट बट आई डोंट नो बिकॉज आई आस्क द राइटर मैंने साइमा से पूछा शी सेड नहीं मैंने अभी तक कुछ नहीं लिखा और मुझे नहीं पता सो इफ इट इज तो फिर आई डोंट नो कोई बहुत ही रैप्स में छुपा हुआ होगा हमारे पास इस सवाल का जवाब है अगर आप हमारा यूट्यूब फॉलो करते रहे तो एहसन साहब ने हमें डायरेक्टली बताया कि आ रहा है या नहीं आ रहा है और आ रहा है तो कब आ रहा है मेनू भी दस दो डेटा ले रहे हो मेरे को कहना होना कि मेरे किसी और को डेट दे दो कीप योर डेट्स फ्री इन डेट्स पे सुनो चंदा 3 आने वाला है चले लेट्स सी एज अ गर्ल यू मस्ट हैव फेस्ड अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स कमिंग आउट इन द सोसाइटी यू नो making your place to kya challenges aapko hue how do you take those acha pata nahi maybe I've been lucky but as such mujhe ya shayad mujhe log bahut acche mil gaye when I started working I found Samina Ahmed and then I was just working with Sarmad and Samina Ahmed in Lahore and mostly friends सो इतना मुझे कभी वो नहीं हुआ हाँ ये हुआ कि जब मैंने डायरेक्शन शुरू की तो मुझे ये थोड़ा सा फील होता था कि एट टाइम्स माई क्रू वुड हैव अ प्रॉब्लम टेकिंग ऑर्डर्स फ्रॉम मी बट जब वंस दे गॉट टू नो मी तो फिर वो सारे आहिस्ता आहिस्ता सेट होने लग गए और अब तो खैर इतना वक्त गुजर गया है कि यू नो मैं अब मैडम भी नहीं हूँ ना मैं आपा हूँ ना मैं बाजी हूँ लाइक फॉर पीपल हु आर माई टेक्निकल क्रू या पीपल आई वर्क विद आई एम ऑलवेज बॉस दे कॉल मी सर जी या बॉस एंड आई लव देम बिकॉज दे ट्रीट मी सो नाइसली सो नहीं मुझे और बिकॉज अब्बा मेरे इतने साथ रहे मेरे माई फैमिली वॉज कम्प्लीटली सपोर्टिव ऑफ व्हाट आई वॉज डूइंग मुझे एज सच इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ मतलब होते हैं कहीं ना कहीं बट आपको अपने आप को खुद मैनेज करना होता है आई गेस मैं शुरू से ही इतनी ज़्यादा आउटस्पोकन थी कि अगर मुझे कभी किसी ने कुछ कहा भी या कहीं पे मुझे कोई इशू आया भी मैंने उसी वक्त वहीं पे मुंह पे सही कर दिया कहते हैं ना मक्कू ठप दिया सो आई थिंक मे बी आई वॉज अ लिटिल ब्रेव दैट वे बिकॉज ऑफ माई मदर बिकॉज अम्मा ने हमें यही सिखाया कि जो जहाँ पे आपको मसला हो उसी वक्त बोल दो और उस किस्से को वहीं पे ख़त्म कर दो
बल्कि मैं पूछने ही वाली थी इस बात पे डायरेक्शन एंड फीमेल्स, बहुत कम फीमेल डायरेक्टर्स हैं हमारी इंडस्ट्री में, आई थिंक वी कैन काउंट देम ऑन फिंगर्स. क्या रीजन है? I don't know. There are so many good like women I know who are like Iram Shahid hai, and there are so many other girls. Mehreen hai, but Mehreen got a chance to do it. I don't know. Maine kiya abhi, I did my soap aur usse pehle maine ek serial kiya and I got very good response. But I don't know. Whenever I go to a channel and I say to them that I want to direct, abhi balki maine Mahesh ko bhi MD mein kaha ki maine karna hai, to I always get these excuses ki nahi hamare pehle itne sare directors hain aur hamare scripts hain aur aap chhode na, aap acting hi kare, aap itni अच्छी एक्टर हैं, आप डायरेक्शन करके क्या करेंगी. एंड आई बिलीव दैट आई एम अ बेटर डायरेक्टर देन आई एम एन एक्टर. तो फिर सोचो कि मैं कितनी अच्छी सो कोई शक नहीं, बट आई डोंट नो व्हाई दे नेवर लाइक. अब तो मैंने ये सोच लिया और मुझे मेरी अम्मा ने भी कहा है कि तुम क्यों लोगों को कहती रहती हो किसी भी चैनल को जाके. मैंने ARY में भी कहा, अब्दुल्ला सेजा को भी कहा, अब्दुल्ला ने मुझे कहा कि हाँ करें, बट इट समहाउ नेवर मटीरियलाइजेज. वो कहते हैं पर वो होता नहीं है. So you think ये coincidence, ये by chance? मुझे तो लगता है कि भाई मर्दों की एक मोनोपोली है और वो चाहते हैं कि वही सारी जगह पे काबिज रहे. आई डोंट नो, अब कुड बी कुड नहीं, बिकॉज इवन पाकिस्तान में किसी भी, जैसे आपने बोला, मर्द को औरत से इंस्ट्रक्शंस लेने में मसला होता है. हाँ, ड्राइवर को भी अगर साथ में आपके साहब या कोई बैठे हो तो वो उसकी बात सुन लेगा, आपकी सुनने में थोड़ा. अरे घर में भी नहीं सुनते ना, मतलब अगर फ्रिज खराब होगा तो आप बंदे को बोलो कि ये कर दे, तो कहेगा बाजी आपको नहीं पता, मैं साहब से पूछ. अब आप डायरेक्शन सोचे, वो तो आप एक और लेवल पे ले गई है. तो हाउ कैन वी इसको कैसे खत्म किया जा सकता है? यू हैव एनी लाइक कुछ दिमाग में आपके कुछ आइडियाज हैं कुछ? आई गेस फिर हमें खुद ही करना चाहिए. मैं यही सोच रही हूँ कि यू नो व्हाई आस्क समबडी टू गिव मी वर्क लाइक एज अ डायरेक्टर. So I'm going to do something myself and ab to khair it's all like web yeah, and web series zindabad. Yeah, yeah, yeah. So ab to sab kuch TV to वैसे ही aista aista khatam ho raha hai. Soon we'll be seeing something from you. Hopefully. I've thought of something. I'm going to start writing it, inshallah. Yeah. MashaAllah se people know you. फेमस है आप. कभी अपने फेमस होने का फायदा उठाया है? नहीं, लेकिन मुझे फायदा बहुत मिलता है. कैसे? बिकॉज समटाइम्स यू नो इफ आई एम एट एयरपोर्ट, अगर मैं कहूँ कि मुझे आइल सीट चाहिए या वो नेवर माउथ में नहीं तो बट इट्स लाइक वो तो आई थिंक अगर वो खवातीन बहुत सारा दफा मना भी कर देते हैं. एक तो कोई इस कदर घटिया अंकल थे आप जो भी हैं, आपको याद होंगी. मैं मुझे मैंने उनको कहा प्लीज मुझे ना बंदों के बीच में ना फंसाइएगा, मैं बहुत ज़्यादा क्लॉस्ट्रोफोबिक भी हूँ और मुझे प्लीज आइल सीट दे दीजिएगा, मैं बहुत थकी हुई हूँ. मैं अभी पूरी सुबह तक शूटिंग कर रही थी. मुझे कहते हैं हाँ हाँ बीबी आपको मैंने आइल सीट ही दी है. मैंने कहा प्लीज देख लें आइल सीट. टिकट दे रहे होते उनकी बात जी, जी और अच्छे खासे मतलब बुर्दवार किस्म की शख्सियत थी उनकी. तो उन्होंने मुझसे प्रॉमिस किया और मैंने उनसे चार दफ़ा पूछा. मैंने कहा आइल सीट दी है ना आपने? आइल सीट दी? हाँ जी हाँ जी, आपको बीबी मैंने आइल सीट ही दी है, सेंटर की सीट. वो फल्ला उन अंकल को मैंने जहाज में इतनी बद्दुआएं दी, पता नहीं क्या उनका बना होगा. नहीं नहीं पता था उनको, जानबूझ के कर रहे थे. हाँ बीबी आपको नहीं देंगे तो किसको देंगे आइल सीट, मतलब यू जस्ट बीइंग चीकी. या बट यस अ लॉट ऑफ प्लेसेस लाइक पीपल आर वेरी नाइस. लाई आई वॉज एट द डाची फेस्टिवल अभी, आई मैं उन लड़कियों के ब्रांड का नाम भूल गई. आई लव दीज, ये वाले कपड़े जो है ना, तो दे वर दीज ब्यूटिफुल चादर्स. सो शी सेड कि प्लीज आप हमारे इंस्टा के लिए इस चादर को यूं कर दे. तो मैंने कहा कि एंड देन शी गिव इट टू मी. आई वाज लाइक नो आई कांट टेक इट. सो पीपल आर वेरी नाइस. मैं फ़ायदा कभी नहीं उठाती क्योंकि मुझे लगता नहीं है कि मैं कोई इतनी ज़बरदस्त माहिरा खान हूँ कि मैं फ़ायदे उठाती फिरूँ. लेकिन हेलो मतलब वी मुझे याद है जब सुनो चंदा के सेट से हम रिकॉर्ड करके आए और मैं इतनी एक्साइटेड थी कि मैंने टाइम नहीं वेस्ट किया कि मैं एडिट पे कोई जाए. मैंने आपका एक वर्जन है ऐसे फ़ोन पे सीधे उस पर किया था, मैंने फ़ौरन उसी वक्त रात को डाल दिया. इट जस्ट वेंट वायरल, इट जस्ट वेंट क्रेजी. हमें इतने व्यूज आए, सो डोंट अंडरएस्टिमेट योरसेल्फ. थैंक यू. और मुझे शुक्र है कि उस दिन मैं अच्छी भी लग रही थी. दैट वाज माय फेवरेट ड्रेस ऑफ ऑल ड्रेसेस जो शाहाना के पास थे, वो मेरा फेवरेट वाला था, पर्पल और पिंक वाला. अब आप माशाल्लाह से इतनी मीम्स आती हैं, क्या फीलिंग होती है जब आप वो मीम्स देखती हैं? कभी कभी वो होता है कि ओह ये क्या किया है? नहीं अभी तुम लोगों ने वो लगाया हुआ था ना कि अम्मा वो रजाई से उठाती है. नहीं नहीं आई एम ओके. समटाइम्स जब लगता है कि हाई कितनी बुरी तस्वीर लगी हुई है, वो बस होता है. बट अदरवाइज आई एम वेरी हैप्पी टू सी इट. आई मीन ठीक है ठीक है. हाँ इट्स नाइस. एनी ऑफ द मीम्स दैट यू हैव सीन फेवरेट? एक वो जो आया था, वो जो बंदा नहीं खड़ा होता यूं करके और उसके ऊपर मेरा मुंह लगा हुआ था. आई वाज लाइक और नीचे लिखा हुआ था क्रिकेट का की नवा कट्टा खुल गया. एंड देन देयर वाज वन फॉर पीटीआई आल्सो कि शाहाना को बुला लेते हैं इनके कट्टे बंधवाने के लिए. दैट वाज रियली फनी. आई वाज लाइक ओह वाओ आई एम फेमस. ओके एंड आल्सो जाना माय फ्रेंड टोल्ड मी दैट डे कि शेख रशीद और समबडी एल्स सम
पर्सन इन पॉलिटिक्स का मुझे इतना नहीं पता, वॉज यूजिंग दिस के ये कट्टे बांधने पड़ेंगे, नवे कट्टे खोलना शुरू है, लाइक वाओ गुड, आई एम वेरी हैप्पी. तो कभी ऐसा नहीं हुआ एहसन साहब ने फोन करके बोला होगा, देखा तुम तो ये लाइन बोल भी नहीं रही थी? नहीं ऐसे नहीं बोला, वैसे ऐसे मेरे ख्याल में याद भी नहीं है कि मैंने शुरू में ये रिफ्यूज किया था. अब याद आ जाएगा उसको इस इंटरव्यू देखने के बाद, मैं उनको भेज दूंगी कि देखिए. हां अच्छा ओके, लेट्स डू अनदर गेम. हम आपको एक्चुअली एक वीडियो दिखाते हैं. ओके ठीक है, आप वो देखें फिर आप उसका हमें कोई एक रिएक्शन दें. ओके अभी देखें ये कौन है? मैं हूँ. दुनिया में जिस चीज़ को मैंने मना किया है ना कि मैंने ये नहीं करना, एंड इट बिकम्स अ हिट, तो मुझे अब कर लेना था. ओ फल्ला में कितनी प्यारी थी. इंसान जब जवान होता है तो कितना हसीन होता है. यू एक्चुअली सेड नो टू दिस वीडियो? या व्हाई? नो नॉट टू द सॉन्ग. हाँ हाँ मैंने जवाद बशीर को कहा, जब जवाद बशीर ने मुझे गाड़ी में गाना सुनाया, उसने कहा ये सुनो सुनो ये अभी करना है हमने. आई टोल्ड यू ना, बट एवरीबॉडी नोज दिस स्टोरी बाय नाउ कि द मॉडल रैन अवे, ज़ारा बट नहीं हमें नहीं पता इसलिए कहां सुनाई. सो जवाद बशीर वाज डायरेक्टिंग इट, और नया नया इस वक्त उसी वक्त ये लोग कर रहे थे. तो ही वाज इन एनसीआई, आई वाज इन पंजाब यूनिवर्सिटी. तो ही केम टू मी एंड ही सेड कि यार मेरा एक काम कर दो, हमारी मॉडल भाग गई है और एक ये नया सा सिंगर है जवाद अहमद, तो उसका गाना करना है. मैंने कहा क्या मतलब भाग गई है? कहने लगा वो आई नहीं है, तो अब हम सब चीज़ें लेके खड़े हुए और हमारे पास तो पहले ही पैसे नहीं है और बहुत गरीब सिंगर है, तो तुम प्लीज़ आके ना ये कर दो. मैंने कहा यार मेरी क्लासेस हैं नहीं. सर नो नो कम. सो आई वेंट, तो कहते गाना सुनो तुम, बड़ा ज़बरदस्त गाना. मैंने ये सुना, मैंने कहा ये क्या बकवास है, मैं नहीं कर रही ये मुझे तो इसको समझ में नहीं आ रहा. तो मुझे कहने लगा यार मैं तुम्हें बता रही हूँ बहुत फिट गाना है और ये बहुत हिट होगा. मैंने कहा अच्छा चलो कर देती हूँ. फिर गए कुछ चार पाँच कपड़े जमा किए, मेकअप भी नहीं था. देखो मेकअप के बगैर कितनी प्यारी स्किन, और क्या कहते हैं वहीं से लेके जिसके पास जो था वो लगाया, एंड देन वी शॉट टिल वेरी लेट एट नाइट और कर लिया. एंड देन एक दिन मैं जा रही हूँ पिंडी अम्मा अब्बा के पास, और मुझे आप कहती है वाली है ना ये कौन लोग हैं? एंड देन स्टार्ट पीपल स्टार्टेड रिकग्नाइज इट, एंड देन आई बिकेम फेमस, लाइक ओवर नाइट वाला फेमस. आई वॉज लाइक वाओ, और मुझे तो पता भी नहीं था कि इसका इतना ज़बरदस्त जो है वो या वो तो बड़ा ही ज़बरदस्त था. जो वो कुछ मांग रही है तुमसे? दे रही हूं मैं. ये ना हम दे रही थी, मैंने कहा सवाल का उसका मैकबुक नहीं उसका एप्पल वॉच जो भी है वापस करो. नहीं है मेरा ही बच्चू, लाइक वीडियो में से निकालो. हाँ सो एंड आई मैंने हमेशा देखा, मैं हमेशा मना करती हूँ, देन दैट थिंग बिकम्स लाइक आई डोंट नो, मे मुझे नहीं करना चाहिए मना. अच्छा अब कुछ आपके साथ हमने कहा माशाल्लाह से पंजाबी तो एन एक्सपर्ट शहाना भी, तो हमने कहा कि हम शहाना के कैरेक्टर को कुछ इंग्लिश के सॉन्ग देते हैं. ओके और उनसे बोलते हैं इसको पंजाबी. हाय अल्लाह अच्छा चलो कोशिश करें ट्रांसलेट कीजिए. अच्छा करते तो क्या करेंगे आप? अच्छा बताएं. ओके आई विल ऑलवेज लव यू माई डार्लिंग यू. माई डार्लिंग यू मैं तेनू हमेशा प्यार करांगी. माई डार्लिंग डार्लिंग मैं तेनू हमेशा प्यार करांगी. डार्लिंग नहीं पंजाबी नहीं डार्लिंग नहीं, जानू जानू कह लेते जानू. आई विल ऑलवेज लव यू. अच्छा ओके एवरी नाइट इन माय ड्रीम आई सी यू आई फील यू. हाय अच्छा मैं रात नहीं हर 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 नहीं राती मैं तेनू नहीं अपने ख्वाब हर रात मैं तेनू वेखनी अपने ख्वाबा च ते तेनू महसूस करनी है. बड़ी कोई बुरी बात है ये भैड़ी जी गल की है, पर चलो कोई नहीं चलो फील यू. अच्छा ओके व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? लव मी लाइक यू डू लाला. लव मी लाइक यू डू लाला. लव मी लाइक यू डू लाला तो पश्तो में वैसे भाई को कहते हैं, लेकिन चलो आई नो ये दूसरा वाला लाला है. व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? लव मी लाइक यू डू. या व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? लव मी लाइक यू डू लाला. लव मी लाइक यू डू. तेनू किस शायद दा इंतजार है? मेनू प्यार कर जिवें तू करदा है लाला. एंड इट्स लालो तुसी गलत लाला ना सुन ले. पता नहीं मैं तो कह रही हूं. आई नीडेड टू लूज यू टू लव मी. आई नीड यू. मैं तेनू चंगा मैं तो इसको वैसे मैं प्लीज अपने में ट्रांसलेट कर लूँ. चंगा होया तू खो गया तो तू है ही नहीं थे हूँ मैनू तेरे नाल प्यार हो. थैंक यू सो मच. इट वॉज फन आपसे पंजाबी की थोड़ी सी शहाना की हमें झलकी मिली. फिल्म में आपको कब देख रहे हैं? एक मैंने बहुत पहले की थी सरमद के साथ मंटो. ओके एंड अभी जो सरमद की जिंदगी तमाशा आएगी इंशाल्लाह होपिंग इन जनवरी, उसमें आई हैव डन अ कैमियो. लाइक इट्स नॉट लाइक अ
big role, but like a three scenes, something like that. But that's fun. I don't know uske alawa kab dekh rahe hain. Okay. Because Shah Rukh Khan is not calling me and I've been waiting ke matlab kya matlab ab maine shahana bhi kar liya bula lo mujhe dekha to hoga usne chup chup ke kahin That's true. Yeah, I don't know. Maybe, maybe soon. Yeah. Censorship honi chahiye? Nahi. Pakistan mein censorship nahi honi chahiye. Nahi. क्यों बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए क्यों हम बाशऊर लोग हैं यू थिंक माय जनरल ऑडियंस जो मासेस आर बाशऊर यार दे आर नॉट लाइक बट लेकिन कुछ तो इंसान में अकल होती है ना मतलब हम इतने चोचे कब तक बने रहेंगे कि हमें कुछ कुछ नहीं पता मतलब आपको पता है कि अगर ड्रामा बन रहा है तो ड्रामा बन रहा है ज़रूरी नहीं है कि ये चीज़ है एंड वो जो चीज़ें हो रही हैं उनके बारे में बात नहीं करनी और जो चीज़ें नहीं हो रही हैं उनके बारे में बात करनी क्योंकि ये तो बहुत बुरी चीज़ है चाइल्ड मैरिज के ऊपर बात नहीं करनी है रेप के ऊपर बात नहीं करनी है हरासमेंट के ऊपर बात नहीं करनी है मोलेस्टेशन के ऊपर बात नहीं करनी है ये सब कुछ हमारे इर्द गिर्द हो रहा है लेकिन इनके ऊपर बात नहीं करनी क्योंकि ये तो बहुत बुरी बात है ये तो किस तरह कर रहे हैं तो ये तो फिर साथ में अबू बैठे हुए होंगे तो ये किस तरह देख लेंगे बट ये तो हो रहा है ना इसके अलावा हाँ मियाँ का तीन औरतों के साथ चक्कर चल रहा है वो ज़रूर बात करेंगे वो सब बैठ के देखेंगे और बहुत वो होंगे वो तो अब्बा के सामने भी देखा जा रहा है और वो भी सो आई एम सॉरी मुझे समझ में नहीं आती कि कौन लोग हैं और ये कौन अप्रूव करता है ये कंटेंट मुझे लग रहा है मुझे चार ड्रामे मिलने थे वो भी नहीं लेकिन इट्स ओके दो दिन मरी तुम लोगों ने क्यों ये सवाल इट्स ओके नो इट्स ओके रियली मैं मतलब मेरी बस हो चुकी है अब मेरी टीम ने आपको एक पेपर दिया है इस पे कुछ नाम है अब ये आपने ये जो नाम है ये मुझे गेस करवाने हैं आप एक्ट कर सकती हैं मुझे हिंट दे सकती हैं उनकी तरह बात कर सकती हैं कुछ भी आई लीव इट अप टू यू ओके So number one is very famous. मैं उनकी तरह बात कर सकती हूँ अच्छा I hope मैं guess कर लूँ क्यों एक थोड़ा सा तो clue दे दूँ तुम्हें actress हैं ठीक है actress हैं हाँ okay It's my life, it's my country. जी अच्छी एक्टिंग करती हैं आप शहाना नादिया अच्छा दूसरा वाला है एक केड़ा नवा कट्टा खोल ले तू इत्थे मुझे नहीं कर सकती इसको इस लड़की को मैं कैसे करूँ मैं गिव अप कर रही हूँ वेरी वेरी फेमस प्लेस शी played this recently I'll tell you she played this character hamari hum mein se a real story thi she played Hama looking she used to make all these videos kandil brooch she played kandil sabha kamar oh okay chautha wala I don't want to do अच्छा यू डोंट वांट टू छोड़ दे फिर नो प्रेशर या एंड द फिफ्थ वन इज अब इस लड़के को मुझे नहीं करना आता बिकॉज क्या मतलब बहुत ठीक है अब अच्छा एक्टर हो गया पहले वो था बहुत मशहूर है मशहूर है वो हम सफर था फवाद खान ना अब अच्छा एक्टर हो गया हाँ अब अच्छा एक्टर हो गया आई थिंक कपूर एंड सन्स के बाद से बहुत अच्छा एक्टर हो गया बट एक जमाना था कि अच्छा एक्टर भी था अच्छा हमारा एक लास्ट सेगमेंट है ये तुम्हारा पर्चा इसमें नंबर फोर देख लेना तो बाद में चेक करूंगी कि कौन था नंबर फोर जिसमें हम अपने गेस्ट को रिक्वेस्ट करते हैं कि वो फ्यूशिया हमारे लिए स्पेल करें फ्यूशिया एफ यू सी एच एस आई ए वाओ है ना यस वेरी गुड आई एम इंप्रेस्ड एक ही गो में वो कौन सा होता है स्पेलिंग बी आई वन द स्पेलिंग बी क्योंकि यूजुअली लोगों को टाइम लगता है वो सी एच और एस पे ना अटक जाते हैं उनको नहीं समझ आता मैंने एफ यू सी एच एस आई ए पूछा थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम यू वेलकम लवली कन्वर्सेशन आई हैड अ लवली टाइम एंड आई हैड लवली टी कि थोड़ी सी रहेगी और ठंडी होगी वी विश यू ऑल द बेस्ट इन द फ्यूचर थैंक यू फॉर हैविंग मी स्मार्ट